अरे भैया वजन से। अरे रे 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 रे। पकड़िए पकड़। वजन इन्हें पकड़। ये तो बहुत भारी है। 4 किलो का एक ही तरबूज है ये। अरे भगवान, अरे भगवान, गिर रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे कि चक्की जैसा लग रहा हो। क्यों? दोनों हाथों से पकड़ ले पकड़ ले, खेपड़ी जल्दी पकड़ ले, नहीं तो ये लप्पू तरबूज के नीचे ही दब जाएगा। काले बैगन, तुझ पर ये 4 किलो का तरबूज नहीं संभल रहा है तो ये 80 किलो की खेपड़ी कैसे संभल जाती होगी।